मेगा करप्शन केस में नामजद सबक मुशीर पेट्रोलियम डॉक्टर आसिम हुसैन का कहना है कि मैं बीमार हूं और सियासत में नहीं आना चाहता लेकिन मीडिया मुझे सियासत छोड़ने नहीं दे रहा कराची के एहतसाब अदालत में चार अरब रुपए करप्शन रेफरेंस की समात बगैर कार्रवाई के ही मुलतवी हो गई रेफरेंस की समात करने वाले जज सात कुरेशी का कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो चुका है जबकि नए जज फरीद अनवर ने नेताहाल चार्ज नहीं संभाला जिसके बाद केस की समात उनतीस अप्रैल तक मुलतवी कर दी गयी अदालत के बाहर मीडिया ऐसी गैर रस्मी गुफ्तु करते हुए डॉक्टर आसिम हुसैन का कहना था की मैं शदीद बीमार हूं और फिलहाल सियासत में नहीं हूँ लेकिन जब भी केस की समाज सुनने आता हूँ तो अदालत के बाहर मीडिया के नुमाइंदे मुझसे सियासी सवाल करते हैं। मैं सियासत छोड़ना चाहता हूँ लेकिन मीडिया मुझे सियासत ऐसी बाहर नहीं निकलने दे रहा अदालत ऐसी इंसाफ ही लेंगे उनका कहना था की हम पाकिस्तानी है और पाकिस्तान की हिफाजत करना चाहते Properties देसी खानों के मतवाले हो जाए तैयार पाकिस्तान का सबसे बड़ा बुफे वीकेंड आ गया है 21 22 और 23 अप्रैल जुमा हफ्ता और इतवार पाकिस्तान का दस्तरखान सजाएगा देसी खानों का बेहतरीन इंतखाब फेयर हॉल गार्डन्स कराची में जो चाहो जितना चाहो खाओ #pkdkhi